तो हेलो गाइस, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल। तो यार भाई आप देख सकते हो मेरी माता निकल रही है। तो यार भाई आज मैं आपको एक साउंड सुनाने वाला हूँ, आप वो नहीं सुना सकते। देखो भाई मैं सुनाता हूँ ढंग से। देखो भाई ऐसे नहीं होता भाई, एक चीज और दिखाऊं। तो भाई मैं करके दिखाता हूँ। तो भाई आप देख सकते हो भाई, अगर आप ये कर सकते हो तो भाई हमें भी कमेंट्स में जरूर से बता देना। तो भाई से भाई अब भाई मैं कबूतर भाई आप सोच रहे होगे ये तो किसी और का फोन है ना। भाई आप सोच रहे होगे वो जो पहले वीडियो बनाते थे तो वही है। नहीं भाई, ये मेरे पापा का फोन है। मैं क्या खेलना भाई इस गेम इस वीडियो इस यूट्यूब चैनल का नाम है भाई सुमित बागड़ी। भाई सुमित बागड़ी नाम है यूट्यूब चैनल का। भाई ये मेरे पापा का फोन है। भाई मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मगर कैसे दिखाऊं मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा। तो भाई साथ में एक और भाई मेरी एक और वीडियो है जिसका नाम है नमन नमस्ते लो। पूरा नाम है नमन नमस्ते बस। भाई यार तुमको एक और आवाज सुना देता हूँ। नहीं वो एक आयरन मैन की ओ भाई मैं गिर जाता। भाई ऐसे नहीं होती भाई कमेंट करके बताना भाई कैसी होती भाई आवाज। क्या बताना? अब मैं तुझे दिखाता हूँ। तो यार भाई आपको ये वीडियो अच्छी लगती होगी, प्लीज इस शॉर्ट्स को लाइक शेयर कमेंट जरूर से कर देना। बाकी बाकी आएगी वीडियोस भाई प्लीज उन्हें जरूर से सब्सक्राइब लाइक जरूर से कर देना। भाई मैं रोब्लॉक्स की वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं रोबॉक्स कमा के दिखाऊंगा भाई। तुम इजीली मक्खन की तरह 10 करोड़ बनवा देना मेरे। नहीं 10 के भाई 100 के बनवा दोगे ना भाई आप करना भाई। 100 के लाइक बताऊं कितने हैं? ठीक है भाई 100 के लाइक करा देना यार प्लीज भाई। तुम रोब्लॉक्स चुटकी में बताऊंगा, चुटकी ये जो ये चुटकी है ना, चुटकी ऐसे मक्खन की तरह भाई। मैं हिला मत ना देख भाई, ऐसे छोड़ना ऐसे भाई।